اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین آج ہم ایکسپرٹ اپینین آپ کے ساتھ ہیں جس طرح کہ زمین کا ریلیشن کا ایک بڑا امپورٹنٹ پروگرام ہے اس میں ہم اس لوگوں ان شخصیات کو بلاتے ہیں جو گرپ رکھتے ہیں اپنے کیریئر میں اور جو پراپرٹی کے متعلق ریئل اسٹیٹ کے متعلق جن کا ایکسپیرئنس ہے اور جو جن کی باتیں سن کر آپ نہ صرف اپنی وہ جو انویسٹمنٹ یا جو آپ کا انٹرسٹ ہے ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے اس کو آپ سیکیور کر سکتے ہیں اور ایک پازیٹیو انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں وہ دیکھیے گا جو بڑا امپورٹنٹ پروگرام ہے آج کا بڑی امپورٹنٹ ڈسکشن ہونے جا رہی ہے آج میرے ساتھ جو شخصیت موجود ہیں وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں بہت کم عرصے میں ایک بہت بڑا نام بنایا ہوا ہے ٹرسٹ کا نام ہے لوگ ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں لوگ ان کے ساتھ بزنس کرتے ہیں اور خاص کر پاکستان میں جب سے بحریہ ٹاؤن کا یہ شروع ہوا ہے پروجیکٹ جہاں بھی شروع ہوتے ہیں تو وہ ایک سمجھنے کی ایک مستند نام ہے ایک بڑا کریڈبل نام ہے بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے اسپیشلی اور ان کی ایک ٹیم ہے جو سارا یہ مینج کرتی ہیں بہت سارے انویسٹمنٹ ان کے ساتھ ہوتے ہیں عطر ایسوسیٹ کے جو سی او ہیں عطر میاں عطر صاحب میاں ہیں وہ بھی میاں ہیں میں بھی میاں ہوں ہم دونوں میاں آج کرتے ہیں آپ کو بہت مزے کی باتیں کرنے جا رہے ہیں آپ کے ساتھ میاں عطر صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کی بڑی مہربانی کہ انہوں نے اتنے بزی اسکیڈول میں سے ٹائم نکالا میاں عطر صاحب بہت بہت شکریہ ایک زمین ٹی وی کا یہ ایک سمجھنے کی بڑی خوش قسمتی بھی ہے اور آپ نے آنر دی زمین ٹی وی کو بہت کم عرصہ ہوا ہمیں اسٹارٹ ہوئے لیکن آپ جیسے دوستوں کا ساتھ رہا تو ان شاء اللہ زمین ٹی وی آپ جیسے بھائیوں کے لیے بڑی اچھی کارآمد چیز بھی ہوگا میاں صاحب بہت بہت شکریہ ایک تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا سب سے پہلا سوال کہ چند لفظوں میں آپ کی کامیابی کا راز کہ آپ نے اتنے کم وقت میں 13-14 سال ہوئے جب سے دہریا کے پروجیکٹ اسٹارٹ ہوئے آپ نے ماشاء اللہ ایک بہت بڑا نام کا عطر ایسوسیٹ کا ایک بڑا نام تو کس طرح آپ کی کامیابی کی کن چند ایک باتیں کیا ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم کامیابی تو اللہ پاک کی ذات ہی ہر انسان کو دیتی ہے محنت انسان کو کرنی چاہیے اور جب انسان محنت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو ضرور نوازتی ہے میں بھی اسی طرح مارکیٹ میں آیا اور اپنا کام شروع کیا ایک بڑے چھوٹے لیول سے لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے آج ایک نام دیا آپ جیسے بتا رہے تھے ٹھیک ہے اللہ پوری دنیا آپ جانتی ہے پورے ورلڈ میں الحمدللہ یہ نہیں کہ یہاں پہ ہی ہمارا پورے باہر کے بھی فارن کنٹری سے بھی ہمارے فارن کلائنٹس بھی بہت زیادہ ہیں پاکستان میں تو الحمدللہ جس کے سامنے بھی کبھی نام لیا جاتا ہے تو الحمدللہ وہ لوگ آلریڈی جانتے ہوتے ہیں کہ عطر ایسوسیٹ ایک ادارہ ہے نام ہے مجھے چاہے جانتے ہوں نہ میرے ادارے کو جانتے ہیں الحمدللہ تو یہی کہ محنت کی مارکیٹ میں آئے محنت کی سچ بولا اور سچ سے کام لیا اور اللہ تعالیٰ سے مدد چاہی اور الحمدللہ آہستہ آہستہ سے اللہ تعالیٰ نے نوازا اور آج یہ پوزیشن ہے اچھا میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ ریئل اسٹیٹ کا فیوچر کیسے دیکھتے ہیں کہ دیکھتے ہیں پاکستان میں کس طرح نظر آ رہا ہے آپ کو کیا وہ جو ایک بوم تھا بہت کچھ پچھلے 10-15 سال سے چل رہا ہے کیا اسی طرح چلتا رہے گا کہ اس میں لوگوں کو رزق روٹی ملتی رہے گی کیا سمجھتے ہیں شروع میں میں جب آیا مارکیٹ میں نا تو اسی طرح میرے دوست ساتھ اور بھی کام کرتے تھے جو میرے لیفٹ رائٹ اور آفیسز میں وہ ایک دوست نے یہی آپ والی بات کہی مجھے نا تو کہتا ہے کہ میاں صاحب یہ کام تو ہے یہ سوسائٹی ہم ڈیل کر رہے ہیں یہ سال میں بھر جائے گی 2 سال میں بھر جائے گی اس کے بعد ہم کیا کریں گے ٹھیک ہے ختم ہو جائے گا کام وہ چھوڑ گیا اس کو وہ اس بزنس کو چھوڑ کے کہیں اور چلا گیا میں خیر وہی کام کرتا رہا اس وقت تو میرے پاس اس کا جواب نہیں تھا لیکن آج 15 سال بعد بھی الحمدللہ میں کام کر رہا ہوں اور مجھے آنے والے 50 سال بھی نظر آ رہا ہے یہ کام اور ریئل اسٹیٹ ایک ایسا آپ کے ملک کے اندر ایسا مطلب ادارہ ہے ایسی انڈسٹری بن چکا ہے کہ اس کو آپ اس کے آپ کے ملک کی ڈیولپمنٹ میں آپ کے ملک کے انفراسٹرکچر میں اس کا اتنا بڑا ہاتھ ہے کہ آپ کی گورنمنٹ وہ کام نہیں کرتی جو کام ریئل اسٹیٹ کے چھوٹے چھوٹے ڈیولپرز جو مل کے انہوں نے اتنے اتنے خوبصورت سوسائٹیز بنا دی ہیں جسٹ لائک ابروڈ جب آپ اس سوسائٹی کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں تو آپ دیکھو لگتا ہے کہ جیسے کسی دوسرے ملک میں کیسے دوسرے ملک میں آ گئے ہیں وہی چیزیں آپ کو ادھر ملتی ہیں تو اس میں تو ایک ہمارا جانا پہچانا نام ہے کوئی بول نہیں سکتا کہ بحریہ ٹاؤن اچھا بحریہ ٹاؤن کی کیا ایسی خصوصیت تھی کہ بحریہ ٹاؤن میں لوگوں کو بہت زیادہ بوم بھی ملا اور ایک لوگ تھے جو بحریہ ٹاؤن میں گھسے اور انہوں نے بہت پیسہ بھی کمایا اور لوگوں کو کوالٹی لائف بھی مل رہی ہے تو مطلب جو کراچی کا پروجیکٹ ہے یا نئے آنے والے پروجیکٹ کیا ہیں اس کے بارے میں بھی آپ تھوڑا سا بریفلی ذرا بتا دیں گے بحریہ ٹاؤن الحمد للہ کہ بحریہ ملک صاحب نے اتنا کام کیا پبلک کے لیے اور اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ملک صاحب کے بڑے رفائی کام ہیں بڑے اس طرح کے جس وجہ ملک صاحب کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے نوازا اور بحریہ ٹاؤن نے جو کمٹمنٹ کی اس کو ڈلیور کیا
बाकी प्रोजेक्ट बाकी सोसाइटियाँ और भी आई, मैंने देखा अपने 15 साल में कि सोसाइटीज़ आई लेकिन वो डिलीवर ना कर पाए, उन्होंने बनाई नाम बनाया एडवर्टाइजमेंट की बेचा निकल गए, लेकिन मलक साहब ने आज तक जितने प्रोजेक्ट दिए और उसके टाइम से पहले डिलीवर किए, इसकी ये उसकी बड़ी खूबी है कि जो दो साल की इंस्टॉलमेंट पे एक प्रोजेक्ट बेचा जाता है एक साल के अंदर उसका कब्ज़ा दिया जाता है। ठीक है, इसी तरह हमने लाहौर किया, इस्लामाबाद किया, अब कराची दो साल हो गया और दो साल के अंदर कराची में इतनी डेवलपमेंट है आप जाके देख सकते हैं कि आप इमेजन नहीं करेंगे कि ये इंसानों ने ये काम किए, इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर दिया है, 400 फुट चौड़ी हमारी जिना एवेन्यू है और 30 किलोमीटर हम अंदर जा चुके हैं और उसके सराउंडिंग भी हम जितनी जो हमारे पास लैंड मौजूद थी हमने सारी उसकी डेवलपमेंट कर दी है। और कराची में जिन लोगों ने हमारे साथ इन्वेस्ट किया था, आज जो हमने फर्स्ट प्लॉट बेचा था वहाँ पे 28 लाख का 10 मरले का प्लॉट था, 4 साल की इंस्टॉलमेंट पे अभी 3 साल हुए हैं और वो प्लॉट है 70 से 80 लाख रुपए का, मतलब 3 गुना ऑलमोस्ट उनकी प्रॉफिट जी, 3 गुना ऑलमोस्ट उनकी प्रॉफिट होगी। इससे भी मतलब और भी जितने भी प्रोजेक्ट गिनाता जो मैं इतने ज़्यादा है हमारा कराची अलहमदिल्ला बड़ा एक बिग सिटी था पहले ही, उसको सोचते हुए मलक साहब वहाँ गए और बनाया, उसी आबादी पॉपुलेशन के लिहाज से देखा तो इतना हमने बड़ा डेवलप कर दिया और उसी तरह लोगों ने रिस्पॉन्स किया और आज वहाँ पे मतलब पूरी एक लाइफ रह सकते हैं लोग, मैं जाता हूँ तो हमारा घर वहाँ है। ठीक है, और जितने भी दोस्त हैं बाप हमारे साथ काम कर रहे हैं वो वहाँ, और रूट स्कूल हमारा ओपन हो चुका है, सिनेमा हमारा इस रमज़ान के बाद फौरी इन्होंने ओपन कर दिया एंटरटेनमेंट के लिए, मस्जिदें हमारी बड़ी मस्जिद हमारी बड़ी तेज़ी से दुनिया की 3rd मस्जिद मक्का मदीना के बाद जो मस्जिद का बड़ा रकबे में आती है वो बैरी अटोन कराची में बन रही है। क्रिकेट स्टेडियम दुबई की तरह तर्ज का इंटरनेशनल स्टेडियम, ठीक है, सेम उसी वही बंदा जिसने दुबई के इंटरनेशनल स्टेडियम को डिज़ाइन किया था वो हमारा आर्किटेक्टर वही है वो हमारा उसमें कर रहा है दुबैरिया में कर रहा है। आईफल टावर हमने लाहौर में लगा चुके हैं और कराची में हमने लगाना है। ठीक है, इसी तरह हम अभी हमने रिसेंटली प्रोजेक्ट किया है पैराडाइज जिसके अंदर 250 के 500 के 1000 के प्लॉट 1000 गज के प्लॉट हैं और वो हमने अभी लॉन्च किया और हमारा टाइम से पहले वो सेल आउट हो गया। उसके अंदर हमने दिया इंटरनेशनल उसका थीम पार्क दिया थीम पार्क कह रहा हूँ नेशनल पार्क उसके 64 एकड़ में नेशनल पार्क बड़ा बहुत बड़ी 64 एकड़ बढ़िया रकबा है। और ताजमहल नहीं था हमारे पास, ताजमहल भी हमने बनाया है 22 एकड़ के ऊपर 22 एकड़ का रकबा दिया है और इंशाल्लाह इसके अंदर ताजमहल भी हमारा बन। आगरा जाने की लोगों को जरूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह, पेरिस जाने की जरूरत नहीं है, लाहौर जाएं एफिल टावर देखें, जो नहीं जा सकते बेचारे जो जाते हैं वो तो जाते हैं, जो नहीं जा सकते बैरी आते हैं वो बगैर किसी टिकट के उसको विजिट करते हैं। इसी तरह थीम पार्क हमारा बन गया है, जो नहीं बेचारे बाहर जा सकते मुल्क से बाहर नहीं जा सकते वो बैरिया में आते हैं इंजॉय करते हैं एंटरटेनमेंट, ज़रूरी नहीं कि बहरिया के जो रहायशी हैं या मेंबर हैं वही विज़िट करते हैं, किसी को पाबंदी नहीं है, जो मर्ज़ी आ सकता है जो मर्ज़ी उसको देख विज़िट करते हैं। ज़बरदस्त, और क्या वजह थी इस सारे अरसे में, एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लोग भी पूछने होंगे, मैं भी आपसे पूछना चाहूँगा आज इसी प्रोग्राम के हवाले से, क्या वजह है कि आपने बहरिया के अलावा दूसरी सोसाइटी में काम नहीं करते, कोई खास वजह? खास वजह तो नहीं है, मैंने DHA से शुरू किया था, DHA को डील किया और थोड़ा सा मुश्किल था डील करना, उसकी डीलिंग थोड़ी सी प्रॉब्लम होती थी, बहरिया का थोड़ा सा फाइल सिस्टम था इजी वे था और बहरिया अपनी मतलब बहरी सारी हर चीज़ का होता है, मतलब कोई भी मलक साहब ने जितनी फाइल थी उनकी चेकअप होता है, चेक इन बैलेंस होता है और बड़ा इजी ट्रांजैक्शन है। ठीक, इस वजह से हम उसको बहरिया इजी था, इजी लगा, इस बहरिया को शुरू कर दिया और करते करते अल्हम्दुलिल्लाह आज बहरिया। सर मैंने लोगों को देखा कि कुछ अच्छा प्रॉपर्टी डीलिंग का बिजनेस करते हैं, किसी प्रोजेक्ट को लेकर चलाते हैं, उसके बाद अपनी सोसाइटी शुरू करते हैं, फ्यूचर में कोई इस तरह का प्लान है? बहरिया टाउन हमारी जाती सोसाइटी है। ठीक है, मलक साहब हमसे अपने बच्चों की तरह प्यार करते हैं, बहरिया ही हमारी सोसाइटी है और हम बहरिया को नहीं छोड़ सकते। तो क्या समझते हैं इन फ्यूचर बहरिया जो कराची चल रहा है इसके बाद लाहौर में भी कोई इस तरह के और प्रोजेक्ट होम्स को इस तरह का या करीबी कौन सी सिटी में? बहरिया लाहौर में हमारा थोड़ा सा रकबे का इशू आ रहा है, रकबा हमें मतलब नहीं मिल पा रहा जिस वजह से हमने कराची की तरफ रुझान किया, कराची चले गए और जैसे ही हमारी पिछली जो कमिटमेंट्स हैं कोई डिलीवर हमने करना है, अभी सेक्टर F है हमारा गोल्फ है उसके अंदर थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, हम इंशाल्लाह सॉल्व करके हम नया सेक्टर लॉन्च करेंगे। अच्छा, फ्यूचर क्या देख रहे हैं पाकिस्तान जो कराची के बहरिया, उसके बाद सुना है हैदराबाद में भी जाना चाह रहे थे, अंदरूनी सिंध तक भी जाना चाह रहे जी, मलिक साहब की ख्वाहिश है तमाम बड़े शहरों में मतलब, ग्वादर भी जाने का प्लान? ग्वादर का अभी तक उन्होंने बताया नहीं, बाकी जहाँ जहाँ भी उन्होंने उनकी कोशिश है कि इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर सकें, अच्छा माहौल दे सकें पब्लिक के लिए, हर जगह पूरे पाकिस्तान में उनकी ख्वाहिश है कि वो जाएँ। अच्छा, रियल स्टेट के हवाले से एक कामयाब एक आज एक एजेंट काम शुरू करता है, प्रॉपर्टी डीलर शुरू करता है,
तो उसके लिए आप, चूँकि आपने मुझे पहले ही बात करने से पहले कहा था कि मेरे पास वक्त कम है, मैंने जाना है, तो मैं सिर्फ ये चाहूँगा कि उनके लिए जो चंद एक गाइडलाइंस कि आज देखते हैं आथर स्टार्ट शुरू किया आज एक बड़ा नाम, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी सारी चीज़ें दी हैं माशाल्लाह, आपका एक बड़ा नाम भी बन गया और बहुत सारी जो एक इंसान ख्वाहिश करता है वो चीज़ें भी अल्लाह ताला ने आपको दी है, उसका ज़ाहिर उसकी सारी अदात है, उसकी हिदायत है, सारी अल्लाह को शुक्र अदा करना चाहिए। और क्या उनको आप देते हैं चंद एक बातें कि ये चीज़ें आपको करनी चाहिए इंशाल्लाह कामयाबी आपका? जो भी मेरे भाई इस फील्ड में आते हैं, इस फील्ड के अंदर अक्सर समझा जाता है कि ये इसके अंदर दो नंबरी बहुत है, फ्रॉड है, झूठ है, झूठ से कभी झूठ का कभी साथ ना लें, सच बोलें, जो भी होगा सच बोलें, अल्लाह ताला मदद करते हैं, अल्लाह हेल्प करते हैं, इंशाल्लाह ताला इंसान मतलब शुरू से फिर वहाँ से अतर बन जाता है और अतर एसोसिएट चलाता है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल नाज़रीन, वक्त चूँकि अतर साहब के साथ काम के पास काम है, इन्होंने डेंटिस्ट के पास जाना है और मेरे इनकी घड़ी पे टाइम है, मैंने 45 रखा था, 48 हो गया, चूँकि इन्होंने शुरू में बैठ के बात की कमिटमेंट, तो चूँकि मैंने कमिटमेंट की थी 2-3 मिनट की नमाज में जाऊँगा कोई बात, तो हम भी कोशिश करेंगे कि वो अपनी कमिटमेंट के एक दुआ के साथ और इस उम्मीद के साथ कि अगर आपने जो हमारे बाहर लोग बैठे हुए भाई देख रहे हैं इन्वेस्टमेंट करना चाहें। अच्छा मैं एक सवाल की फिर आपसे इजाज़त लेते हैं 5 मिनट की, ये पूछूंगा कि बैरियर टाउन में जो कम जिनके पास पैसे हैं, बाकी एंडिंग कवर कर दूंगा, जिनके पास कम पैसे हैं वो किस सेक्टर में इन्वेस्ट कर सकते हैं और जो बाहर ताकि जो लोग बैठे हैं उनको कुछ मैसेज दे सकते हैं सवाल? उनके लिए मैसेज नहीं है सर, मेरा यही है कि बैरियर टाउन एक वाहद ऐसी एक ऐसी इंटरनेशनल अच्छी सोसाइटी, अच्छा मतलब डेवलपर हैं कि 2 लाख से लेके 2 करोड़ तक को इन्वेस्ट करना चाहे उनके लिए जगह है, जगह सारी मौजूद है, 2 लाख से भी कर, 2 लाख से भी कर सकते हैं। और वो किस तरह? इसी इंस्टॉलमेंट पे हमारे प्रोजेक्ट हैं, अभी हमने जो बेचा है प्रोजेक्ट इसका 4 लाख रुपया डाउन पेमेंट। अच्छा 4 लाख आप दे के प्लॉट बुक करवा सकते हैं, फिर आपको 4 साल में रिमेनिंग अमाउंट देनी है। ठीक है 60 लाख का प्लॉट है और आपके 4 साल में आपने अदा करना है, मेरा नहीं ख्याल कि हर इंसान के रेंज में आ जाता है और निकाल लेता है। इंस्टॉलमेंट कितनी ऑलमोस्ट बनती है? 3 लाख पर ये क्वार्टरली। और उसके अलावा अगर एक बंदा है, मुझे बहुत सारे, चूँकि मैं अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए भी पूछ रहा था, हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जमीन के लिए जब से शुरू किया फ़ोन करते हैं, हमारे पास 20 लाख है, 25 लाख है, उनके लिए क्या आप एडवाइस करेंगे? उनके लिए भी ऐसे ही, मतलब कोई भी नया हमारा प्रोजेक्ट आता है उसको देखें, पहले देखें उसको, लैंड देखें, जगह देखें, देखें विज़िट करें, अगर तो उनको अच्छा लगता है, हमारा पहला काम किया हुआ अच्छा लगता है तो उसमें ज़रूर आएँ, उसके अंदर बुकिंग में आ जाएँ, 2 फाइलें ले लें, 1 फाइल ले लें उसको, एक को मेरा ख्याल मैंने जितने भी काम किए हैं या मैंने इन्वेस्ट लोगों को करवाया, जिसको 3 फाइलें लेके देता था उसके पास पैसे ही 3 के होते थे, जब पहली इंस्टॉलमेंट आती थी 2 बेच के उनकी इंस्टॉलमेंट भी दे लेता था, प्रॉफिट भी कमा लेता। मैं ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट ये बता रहे हैं, तो वो दोस्त जो बाहर बैठे हैं हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, इंशाल्लाह चूँकि वक्त की कमी है उनके पास, हमने कमीशन की हुई है, तो आज के इंशाल्लाह इतना ही वक्त दे पाए हैं, लेकिन मैं सबसे एक वादा फिर एक कमिटमेंट कि दोबारा नेक्स्ट टाइम जब आपके पास टाइम होगा नेक्स्ट वीक किसी भी दिन आप हमारे पास आएंगे और आधे पौने घंटे का हम पूरी डिटेल में एक डिस्कशन आपकी लाइफ के हवाले से, आपकी कारोबारी ज़िंदगी के हवाले से और पर्सनल लाइफ के हवाले से गपशप लगाएंगे, तो ये आप ऑन कैमरा वादा करेंगे इंशाल्लाह दोबारा चेक करेंगे। ठीक है नाज़रीन, एक इस दुआ के साथ इजाज़त चाहेंगे कि अल्लाह ताला हम सबको जिस तरह इन्होंने बात की कि एक कमिटमेंट और दयानंदारी के साथ काम करने की तफ़ीक़ दे।